سیدنا و مولانا و مولا الکونین جد الحسن والحسین معانی ابو القاسم محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین الذین قال اللہ انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا وَلَعْنَةُ اللَّهِ عَلَىٰ أَعْدَائِهِمْ أَجْمَعِينَ مِنْ يَوْمِ عَدَاوَتِهِمْ إِلَىٰ قِيَامِ يَوْمِ الدِّينِ أَمَّا بَعْدْ قَالَ الْحَكِيمُ فِي قُرْآنِ الْكَرِيمِ بسم اللہ الرحمن الرحیم وَقِفُوهُمْ إِنَّهُمْ مَسْئُولُونَ صلوات سے بلند صلوات ہدیہ کریں گے اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد سورہ مبارکہ صافات اللہ اپنے اس کلام میں محشر میں پیش آنے والے ایک منظر کو بیان کر رہا ہے روکا جائے گا بغیر سوال کے کوئی جنت یا دوزخ میں نہیں جائے گا بغیر حساب دیے کوئی نہیں جائے گا اللہ سے نہ کسی کا پڑوس ہے اور نہ ہی اللہ کا کسی سے کوئی رشتہ اللہ کے ہاں رشتہ داریاں بھی نہیں ہیں اور اللہ کے ہاں پڑوس بھی نہیں ہیں یہ دو چیزیں ہیں جس کی بنیاد پر ہم اور آپ استثناء کے قائل ہوتے ہیں پڑوسی ہے بھائی پڑوسی کافر بھی ہے تو دور رہنے والے عزیز سے زیادہ بہتر ہے اس لیے کہ پڑوسی ہے اس کے احکامات ہی علیحدہ ہیں ہمسایہ پڑوس اس کی بنیاد پر یعنی یہ خود ایک بنیاد ہے نئے اور مختلف احکامات کے حوالے سے ان کے احکامات ہی علیحدہ ہیں اہل سنت برادران کے ہاں ایک روایت ہے کہ مولا علی فرماتے ہیں کہ نبی مکرم پڑوسیوں کے لیے اتنی سفارش فرماتے تھے اتنی تاکید فرماتے کہ ہمیں یہ احساس ہونے لگا کہ کہیں میراث میں ان کا حصہ قرار نہ دیا جائے جیسے ارحام اور وارثوں کو میراث میں ان کے طبقات ہیں اور حصے ہیں پڑوسیوں کی اہمیت اور فضیلت اور مقام اور منزلت اتنی ہے ایسے ہی رشتہ دار ارحام کے ساتھ رشتہ داروں کے ساتھ جو ہمارا اور آپ کا رویہ اسلام چاہتا ہے وہ غیر معمولی ہے تو اللہ کا تو نہ کسی سے پڑوس ہے اور نہ ہی اللہ کی کسی سے رشتہ داری ہے تو اللہ جب کسی کو کوئی مقام دے گا کوئی عظمت کوئی فضیلت کوئی عنوان تو وہ اعمال کی بنیاد پر دے گا کردار کی بنیاد پر دے گا جس کا کردار زیادہ سے زیادہ بہتر ہوگا وہی اللہ کے قریب ہوتا چلا جائے گا یہ بھی یاد رہے کہ کردار اور اعمال جن کا تعلق نیتوں کے ساتھ ہے اس کی جو کسوٹی ہے اس کا جو پیمانہ ہے وہ ہے تقوی اللہ متقین سے قبول کرتا ہے تو تقوی اعمال کی قبولیت کا ذریعہ یاد رہے کہ تقوی ہی در حقیقت وہ عنوان ہے جو نیت کو حاصل ہے یعنی ایک امر قلبی ایک کیفیت قلبی ایک نیت کی پاکی جس کے اثرات انسان کے بدن پر اس کے ظاہری بدن کے اوپر اور ظاہر پر نظر آنے لگتے ہیں تو تقوی کی بنیاد پر نیتوں کی بنیاد پر اللہ لوگوں سے اعمال کو قبول کرتا ہے اس کے بارگاہ میں کون سا عمل ہے جو سب سے زیادہ مقبول ہے سب سے زیادہ پسندیدہ ہے ہر وہ عمل جو اس کی خاطر انجام دیا جائے وہ اسے پسند ہے اس لیے اگر میں یہاں ایک جملہ کہہ دوں کہ اللہ کے یہاں
गिना नहीं जाता, तोला जाता है। अल्लाह गिनतियों की बुनियाद पर आमाल को कबूल नहीं करता, बल्कि नियतों की बुनियाद पर कबूल करता है। वो हमारी जो नियत की पाकी है, जो नियत की सफाई है, उसे बहुत अजीज़ रखता है, उसे बहुत दोस्त रखता है। इसीलिए कहा अल आमाल व बिन नियात, आमाल का दारो मदार नियतों पर है। बहुत वो चाहता है कि बहुत बेहतर से बेहतर अंजाम, अमल अंजाम दिया जाए। आपने देखा कि उसाय करीमा में इरशाद हुआ कि तबारक अल्लज़ी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्ली शैइन क़दीर, बाबरकत है वो ज़ात, सूरह मुल्क की इब्तदाई आयत, बाबरकत है वो ज़ात जिसके हाथ में मुल्क है, वह हुवा अला कुल्ली शैइन क़दीर, और वह हर शय पर कुदरत रखता है। अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात, जिसने मौत और हयात को खल्क़ किया है, क्यों, लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, वो तुम्हें दुनिया में लाया इसलिए है ताकि तुम बेहतर से बेहतर अमल अंजाम दो। यानी वो मुसाबका चाहता है, वो मुकाबला चाहता है, वो चाहता है कि हर शख्स बेहतर से बेहतर अमल अंजाम दे। अब तक ये कर रहा था, अब इससे ज़्यादा अच्छा करूँगा, उन्होंने ये काम किया है तो मैं भी ये काम करूँगा, उन्हें गिराने और झुकाने के लिए नहीं, अपने आप को बढ़ाने के लिए। यानी किसी को देखकर, अगर अच्छा अमल किसी का देखकर मैं अमल अंजाम दे रहा हूँ, तो वो इस नीयत से नहीं है कि उनको कमज़ोर बनाऊँ मैं, बल्कि इस नीयत से है कि जैसे वो साहिब अजमत हैं ऐसे मैं भी साहिब कमाल बन जाऊँ। ये जो अमल की दौड़ है, ये अल्लाह को अजीज़ है, अल्लाह चाहता है। अजीज़ाने ग्रामी, अमल को, नेकी को अरबी में कहते हैं हसना, यानी नेकियां जो काम, नेकियां जो अंजाम दे रहे होते हैं, तो गोया वो हसनात अंजाम दे रहे हैं जी। हसना, हसनात यानी नेकियों की एक तवील फहरिस्त, एक तवील लिस्ट, कि ये भी नेकी, ये भी हसना, ये भी हसना, मगर एक हसना ऐसा है जो सारे गुनाहों को खा जाता है, और एक हसना ऐसा है जो तमाम हसनात का मालिक, सरदार और सैयद है, और वो हसना है हुब्बे अली, हुब्बे अली युन, हुब्बे अली युन हसनतुन। नबी फरमाते हैं अली की मोहब्बत एक ऐसी नेकी है, या कुलुज़्ज़ुनूब जमीया, अली की मोहब्बत एक ऐसी नेकी है जो सारे गुनाहों को खा जाती है, जैसे आग सूखी लकड़ियों को खा जाती है। सलावात पढ़ लें मोहम्मद व आलिम। अच्छा, मैं यहां आपसे तवज्जो थोड़ा सा और चाहूंगा। मोहब्बत तो अमरे कल्बी है, यह अमल कहां है, ये तो नियत है, ये तो सोच है, और अल्लाह हुब्बे अली को हसना कह रहा है, नेकी कह रहा है, एक अमल कह रहा है। अली की मोहब्बत को अल्लाह के हबीब की जबान से अल्लाह ने यह पैगाम दिलवाया, चूंकि नबी तो बात ही नहीं करते ना, जब तक वही इलाही ना हो, तो नबी मुकर्रम के हर कौल के पीछे इरादा परवरदिगार है। तो ये नबी ने जो फरमाया कि हुब्बे अली एक हसना है, अली की मोहब्बत एक नेकी है, तो ये तो नीयत है, ये तो सोच है, ये तो तसव्वुर है, ये तो अमल ही नहीं है। अल्लाह अकबर, ये एक ऐसी सोच है भाई, जवानों से ज्यादा तवज्जो होगा, सारा मसला ही सोच का है, सारा मसला ही सोच का है। जिसकी सोच अच्छी है उसका अमल खुद ब खुद अच्छा होगा। बहुत सारे मुझ जैसे मुबल्लिगीन नमाज और रोजा रखवाना और पढ़वाना चाहते हैं, मैं कहता हूं इनकी सोच बदल दो, ये खुद ही नमाज पढ़ेंगे, ये खुद ही रोजा नहीं छोड़ेंगे। जो सोच की तब्दीली है, वो जो अकीदे की तब्दीली है, वो जो अकीदे की बेहतरी है, वही असली चीज है। लिहाजा मैं इन बच्चों से एक जुमला कहता हुआ गुजरूं कि वो इंसान बड़ा इंसान है जिसकी सोच बड़ी है, और वो इंसान छोटा इंसान है जिसकी सोच छोटी है। इंसान इंची टेपों और फुट्टों से नहीं नापा जाता,
इंसान का कद उसकी फिक्र से और सोच से नापा जाता है, वो सोच क्या रहा है। और मैंने पहली मजलिस में मौला का ये कौल सुनाया था आपको, कीमतों कुल इमरान मा यह सुनो, मौला अली फरमाते हैं हर शख्स की वही कीमत है जिसे वो चाहता है। ये जो चाहत है ना, ये जो सोच है, ये जो ख्याल है, ये जो सोच है, ये जो तसव्वुर है, ये हमारे आमाल को कंट्रोल करता है। तो सबसे अच्छी सोच क्या है, सबसे आला सोच क्या है, सबसे हसीन सोच क्या है, कि अगर वो सोच हो, सोच सोच में आ जाए, वो बात भेजे में आ जाए, वो बात उतर जाए हलक से, तो फिर हर अमल का वजन बढ़ना शुरू हो जाएगा जी। वो है हुब्ब अली, वो है मोहब्बत अली। जितनी मोहब्बत, देखिए जितने लोग यहां तशरीफ फरमाए ना, हर एक की नमाज दूसरे की नमाज से मुख्तलिफ है, हर एक का रोजा दूसरे के रोजे से मुख्तलिफ है। हम नमाज जमात में अगर 1000 आदमी खड़े हैं तो 1000 नमाजी जरूर हैं, मगर ये 1000 नमाजें हैं। हर एक की नमाज अलहदा इसलिए है कि हर एक के जहन में अली अलहदा है, हर एक के जहन में अकीदा, हर एक के जहन में अकीदा अलहदा है। तो जिसका जितना मकाम मारिफत बुलंद होगा, इतने ही उसकी इबादतों का वजन बढ़ता चला जाएगा। तवज्जो चाहूंगा, क्या कहा है, अस्सलामु अलैकुम या मवादीन अल आमाल, सलाम हो उस घराने पर जो अमाल तोलने का जरिया है। तराजू के पलड़े में नमाजें, रोजे, हज, जक़ात, इबादात, नेकियां, खूबियां, खिदमत खल्क, इंसानी खिदमात, तराजू के एक पलड़े में। दूसरे पलड़े में है मोहब्बत अली। अब ये मोहब्बत अली जितनी संगीन होगी ना, इतना ही नमाजों का संगीनी बढ़ती चली जाएगी। यानी ये नमाजें उस वक्त कीमती बनेंगी कि जब हुब्ब अली कीमती और संगीन होता चला जाएगा। इन मजालिस में अजीजा निगरामी, हमने आपसे अर्ज किया कि फजाइल मौलाए कायनात के बयान करने का हदफ और मकसद मारिफत अली इब्न अबी तालिब है। फजाइल का इल्म होगा तो मारिफत बढ़ेगी, मारिफत का नतीजा है इश्क, और इश्क का नतीजा है दोइयत का खात्मा। इश्क अली का नतीजा यह है कि दोइयत खत्म हो जाए, गिनतियां खत्म हो जाए। अल्लाह और अल्लाह का रसूल यह चाहता है कि अली के साथ किसी की गिनती ना हो। अली अली है, मौला अली के साथ, मौला अली के साथ। अब मैंने कल एक हदीस जल्दी में, बहुत आखिरी वक्त ज्यादा हो रहा था तो बहुत उजलत में एक हदीस पढ़ी कि मौला फरमाते हैं कि ला युकासु बिआला मुहम्मदिन अहदुन मिन हाज़िहिल उम्मा, इस उम्मत के किसी फर्द का अहले बैत के साथ मुकायसा नहीं करो, अहले बैत के साथ किसी फर्द को लाके नहीं बिठाओ, बराबरी नहीं करो। कैफा युसव्वा, मौला अली का फरमान, कैफा युसव्वा मन जरत नेमतहुम, वो इनके बराबर कैसे हो सकते हैं जो इनके टुकड़े खाते हों। आयतुल्ला जवादी आमली ने मौला अली के नहजुल बलागा की भी शरह लिखी है और कुरान की तफसीर भी कोई तकरीबन 150 जिल्दों में उन्होंने तफसीर लिखी है। तवील तरीन तफसीर इस वक्त जो कलम में तशय्यो और अहले बैत के चाहने वालों की तरफ से पेश की गई है वो तफसीर तस्नीम है। तो नहजुल बलागा की शरह करते वक्त मौला के इस कौल को उन्होंने बयान किया कि ये जो मौला ने फरमाया ना, कैफा युसव्वा मन जरत नेमतहुम, वो इनके कैसे बराबर होंगे जो इनकी इनकी के टुकड़े खाते हैं। वो फरमाते हैं दस्तरखान पर, दस्तरखान बिछा के जब आप खाना खाते हैं तो आपके हाथ से गैर महसूस और बारीक जर्रात दस्तरखान पे झड़ रहे होते हैं। जब आप खाना खा चुके हैं, एक ज़रा हाथ सा फेरें तो आपके हाथ में बहुत सारे वो बारीक बारीक जर्रात रोटी के गजा के
वो आपके हाथ में ना आ जाएंगे। उन जर्रात को कहते हैं, उन जर्रात को कहते हैं मंजरत नेमतहुम, जो इनके हाथों से जर्रात गिरे हैं ये वो खाते हैं। हम सब भाई, बहुत तसल्ली से बात कर रहा हूं, हम सब अहले बैत का खा रहे हैं, तवज्जो है, हम सब अहले बैत का खा रहे हैं। ये सारी कायनात अल्लाह ने जिनके तसद्दुक में बनाई है, होता है बड़े आदमियों के साथ, बड़े लोगों के साथ, मशहूर लोगों के साथ, शख्सियात के साथ, अफसरान के साथ। चंद लोग दावत पर उन्हें बुलाया गया था, मगर उन मेज़बान पूछता है जी आपके साथ लोग कितने होंगे, उसे इससे गरज नहीं होती कि कौन होगा, उसे इससे गरज होती कि लोग होंगे। वो कहते हैं जी हमारे साथ अब क्या करें, ऐसी कैफियत हो गई है, 50 लोग तो होंगे। तो वो जो आया हुआ होता है वो असली होता है, बाकी लोग तो फैली होते हैं। माफ़ कीजिएगा मुझे, इस पूरी कायनात में असली 14 हैं, बाकी सारी कायनात तो फैली है। सलावात पढ़ें जरा मोहम्मद व आले मोहम्मद। ये जो मैंने मौला अली का कॉल सुनाया ना, ये उसकी तशरीह थी जो मैंने अभी आपसे की। तो हम सब खा रहे हैं उनके तोफैल, ये कायनात अल्लाह ने उनके लिए बनाई और सब कुछ उनकी मोहब्बत में बनाया। बल्कि अजीब अजीब अहादीस और वाकयात के अंदर और अहादीस और रिवायात के अंदर अजीब वो हसीन पैगामात हैं जी। जब जनाब जहरा से अल्लाह ने पूछा कि मैं तुम्हारा मेहर क्या रखूं, हाँ हाँ ये वाहिद जोड़ा है, ये वाहिद जोड़ा है मौला अली और जनाब सैयदा का, जिसका अक्द दो जगह हुआ है, अर्श पर अल्लाह ने पढ़ाया है और फर्श पर मुस्तफ़ा ने पढ़ाया है। और अर्श पर अल्लाह ने पढ़ाया तो मेहर भी अर्श के हिसाब से था, और फर्श पर जब सरकार मुस्तफ़ा ने पढ़ाया तो मेहर भी ज़मीन के हिसाब से था। तो जब अल्लाह ने सैयदा का निकाह पढ़ाया, उसमें अजीब बात है, अहले दिक्कत और अहले ज़ौक लोग बैठे हुए हैं, मैंने जब रिवायत पढ़ी तो उसमें है कि अल्लाह ने सैयदा का निकाह पढ़ाकर फरमाया मैंने तुम्हारा निकाह अली से कर दिया है, अपना मेहर बताओ। तो मैं अपने उस्ताद के पास ये रिवायत ले गया कि उस्ताद मुझे समझ में नहीं आ रहा, निकाह से पहले लड़की दुल्हन से पूछा जाता है, निकाह के बाद तो नहीं बताया जाता, निकाह से पहले पूछा जाता है मैं तुम्हारा निकाह फला से कर दूँ। तो मेरे उस्ताद ने बेसाख्ता मुझे कहा कि तुम्हें आज तक राजिया और मर्जिया समझ में नहीं आया, बीबी से पूछा बताइए आपका मेहर, अल्लाह पूछ रहा है बताओ फातिमा तुम्हारा मेहर क्या रखूं। तो सैयदा ने फरमाया कि मेरा मेहर उम्मते मुस्तफ़ा की निजात, मैं नाना की उम्मत को दोजख में नहीं देखना चाहती, ये मेरा मेहर जी। तवज्जो है, मेहर देता कौन है, मेहर देता कौन है, शौहर। सैयदा ने मेहर रखवाया है बाबा की उम्मत की बख्शिश, मेहर देगा कौन, जो अली का नाम बर्दाश्त नहीं करते वो जन्नत में जाने की आरजू करते हैं, तो जन्नत में तो जाएगा ही वो ही जिसे अली जाने की इजाजत देंगे। सलावात पढ़ें जरा मोहम्मद व आलिम। मौला की मोहब्बत, मौला की मोहब्बत अल्लाह का इरादा है, अल्लाह चाहता है कि सबके दिलों में, अल्लाह किसी को दोजख में नहीं जन्नत जाना था, अल्लाह नहीं चाहता दोजख में भेजना, अल्लाह सबको जन्नत में भेजना चाहता है। और हर वो शख्स के जो मौला अली से अपने आप को वाबस्ता कर ले, उसकी निजात का जरिया खुद हुब्बे अली है जी, उसकी निजात का खुद जरिया मौला अली की ज़ात है। नबी मुकर्रम ने मौला अली से फरमाया या अली, अल्लाह ने कुरान में ये जो आयत नाजिल की है ये तुम्हारी शान में नाजिल की है। 360 आयात तो सुन्नी शिया ने लिखा है कि कुरान में मौला अली की शान में नाजिल हुई है।
यानी अली ने एक अमल अंजाम दिया, अल्लाह ने आयत को नाजिल कर दिया, या अल्लाह ने आयत को नाजिल किया और नबी को फरमाया कि ये अली की वजह से मैंने नाजिल किया है, अली की शान में मैंने नाजिल किया है। किसी सहाबी की शान में, किसी मोहतरम की शान में इतने फजाइल नहीं है जितने, यानी सबकी शान में जितने फजाइल हैं उन सबको एक जगह कर दें, अकेले अली की शान में उन सबसे ज्यादा फजाइल। ये मेरा जुमला नहीं है, इमाम मालिक का जुमला है, अहले सुन्नत के आलिम दीन। आयत क्या है, फरमाया इन्नल लदीना आमनु व आमिलुस सालिहात सयजअल लहुमुर रहमान वुद्दा। ये जो आयत है कि बेतहकीक वो लोग के जो साहिबान ईमान हैं और साहिबान किरदार हैं, अल्लाह उनकी मोहब्बत लोगों के दिलों में डालता है, यानी ईमान और अमल। अब इस आयत के लिए सरकार ने फरमाया अली ये आयत तुम्हारी शान में अल्लाह ने नाजिल की है, और फिर फरमाया जब भी अल्लाह की बारगाह में दुआ किया करो तो दुआ यह करो, अल्लाहुम्मा जअल ली इंदका अहदन वजअल ली फी सुदूरिल मोमिनीना मवद्दतन। या अली जब भी तुम अल्लाह की बारगाह में दुआ करो तो ये दुआ जरूर मांगा करो, और दुआ ये मौला अली को मौला नबी ने तालीम दी कि या अल्लाह मेरे और तेरे दरमियान, मैं तेरे और अपने दरमियान एक अहद करना चाहता हूं जो कबूल कर ले, एक अहद एक वादा करना चाहता हूं जो तू कबूल कर। अब वो अहद क्या है, इसकी शरह और इसकी तफसीर में सिर्फ इतना कहता हूं आगे बढ़ूं कि ये जवान ये बच्चा जब पूछता है कि जो हैदर कर्रार हो, जो असदुल्लाह गालिब हो, जो गालिब अला कुल गालिब हो, उसके होते हुए दरवाजा कैसे जला, उसके होते हुए उनकी जौजा पर हाथ कैसे उठा, उनके होते हुए सैयदा की पसलियां कैसे टूट गईं, वो कहां थे। वो एक अहद है जो अली और अल्लाह के दरमियान। मैं अपने बच्चे अपनी जौजा कुर्बान कर दूंगा मगर तेरा नाम मिटने नहीं दूंगा, तेरा पैगाम मुतासिर नहीं होने दूंगा। इन मरहलों में, इन मुश्किलों में मेरा खामोश रहना, साकित रहना, साबिर रहना तेरे दीन की खातिर होगा। और फिर यही वो अहद है कि जिसे रसूलुल्लाह ने अपनी रहलत से कुछ लम्हों पहले मौला अली का हाथ पकड़ के फरमाया मुझसे अहद करो, और फिर एक जगह फरमाया नहजुल बलागा में फरमाने के अगर मैंने नबी अल्लाह और अल्लाह के नबी से अहद ना किया होता, अगर मैंने अल्लाह और अल्लाह के रसूल से वादा ना किया होता तो मैं मदीने की गलियों को खून से रंगीन कर देता। अली के लिए क्या बात थी भाई, अली के लिए क्या मसला था, अली को सोचने वाले जरा अपने दिमाग को तो अली करें, तब मौलाए कायनात के बारे में कुछ मसाइल जो जहन में सवाल उठते हैं वो हल होंगे। ये कुछ भी नहीं होता, ये कुछ भी नहीं होता, ये सब कुछ खत्म हो चुका होता, बात ही कुछ और होती, मेहनतें जाया होती। मेहनतों के तहफ्फुज को मौला अली की जात कहा जाता है, अंबिया इकराम के तहफ्फुज को मौला अली की जात कहा जाता है। फरमाया ये दुआ मांगा करो, क्या, अल्लाहुम्मा जअल ली इंदका अहदन, मेरे और अपने दरमियान एक अहद को करार दे, एक पैमाने को करार दे, एक पैमान को करार दे, और फिर क्या, वजअल फी सुदूरिल मोमिनीना मवद्दतन, और मेरे लिए लोगों के दिलों में मवद्दत को करार दे। उधर मैं तुझसे अहद करता हूं, तू ये मुझसे अहद कर। लिहाजा ये जो आज इतनी रुकावटों के बावजूद, इतनी उलझनों के बावजूद आज कोई इख्तियारन और कोई इजबारन अली की बात कर रहा है, कोई दिल से अली का तस्करा कर रहा है, कोई माहौल बन गया इसलिए कर रहा है। आप लोगों पे सलाम हो, मौला अली के चाहने वालों पर सलाम हो, आफरीन मरहबा,
ये जुलूस, ये मजलिस, ये अहतमाम, ये इंतजाम, ये खर्चे, ये सब कुछ अगर नहीं हो ना होता तो आज एक बड़ी तादाद है, यानी मैं कहता हूं 20% इस वक्त मौला अली की बात करने वाले वो लोग हैं जो आपकी वजह से कर रहे हैं। आपने माहौल बनाया है, आपने मुतवज्जे किया है, आपने एहसास दिलाया है, आपने तवज्जो दिलाई है कि मौला अली की तरफ सोचो, मौला पर बात करो, मौला पर गौर करो, मौला की अजमत और फजाइल का इकरार करो। लिहाजा कुछ इख्तियारन कुछ इजबारन मौला अली की आज बात हो रही है। इस वक्त दुनिया में सबसे ज्यादा जिसके फजाइल और मनाकिब बयान किए जा रहे हैं उसे अली कहते हैं, और ये अल्लाह का इरादा है, ये मौला अली की दुआ है जो कबूल हुई है। एक सलवात और पढ़ लें मोहम्मद व आले मोहम्मद। जी तवज्जो चाहूंगा आपसे, एक हदीस हदिया करना चाह रहा हूं अपने इस मजमून में। मेरे मौला नबी फरमाते हैं इन्नल्लाह जअला अलियन अलमा। भाई मैं तो इसका लुत्फ लूंगा ताकि लुत्फ मुंतकिल हो। मौला नबी फरमा रहे अल्लाह ने इन्नल्लाह जअला अलियन अलमा, अल्लाह ने अपना अलम अली को बनाया है। नहीं नहीं मेरी बात जल्दी हो गई, आपकी तवज्जोहात और चाहिए। जी ये अलम लगे हुए हैं इमाम बारगाह में, अलम है बाज़ अहबाब के घरों की छतों पर, अलम का साया है। यह अलम देखकर हमारा जहन कहाँ जाता है, कहाँ जाते हैं हम? अलम अलम पर जाते हैं तो कहाँ जाते हैं हम? इतनी देर करबला जाते हैं हम, अलम पर खड़े होते हैं तो हजरत अब्बास याद आते हैं, हम अलम के पास जाते हैं तो हमें करबला याद आती है। अलम, ये अलम करबला का अलम है। अच्छा सिर्फ बच्चों का मेरे ख्याल से बात रोशन है, लेकिन मुमलिकतों के परचम को देखकर कहां जहन जाता है? बाज बड़े बड़े कॉन्फ्रेंसेस सेमिनार होते हैं, पूरे मुल्क के परचम लगे हुए होते हैं, तो हम ढूंढ रहे होते हैं उसमें पाकिस्तान कहाँ है। जी मैंने कोई जल्दी में नहीं कहा, वाकई ढूंढ रहे होते हैं। एक सलवात पढ़े जरा मोहम्मद वाले। तो जैसे हमारा सरबरा चौथी लाइन में नजर आता है ना, ऐसे ही हमारा परचम भी कहीं ढूंढने से मिलता है। आवाम तो मुसलसल मुमलिकत के लिए अपनी जाने दे रही है, मरे कौन है दहशतगर्दी फला फला मसलों में, कौन मरा है? आवाम मरे ना, लेकिन मामलात हमारे हुक्मरानों के काबिले रहम हैं। और इन अय्याम में दुआ भी कीजिए, दुआओं की कबूलियत के अय्याम में, कि मुमलिकत के मामलात बेहतर हो जाएं। भाई दो जोर से कह दीजिए इलाही में, मुमलिकत के मामलात बेहतर हो जाएं, जो उलझने हैं वो दूर हो जाएं, और इसकी सरहदों की हिफाजत अल्लाह फरमाए, इसके जो असासे हैं उनकी अल्लाह हिफाजत फरमाए। तो जब तक जालिमों के जुल्म पर खामोशी नहीं टूटेगी उस वक्त तक जुल्म होता रहेगा। तो मजलूम की हिमायत में खामोशी, मजलूम की हिमायत न करना भी जालिम की हिमायत है। तो जुल्म का तो बड़ा मोटा सा फार्मूला है कि फिलिस्तीन का जुल्म हो, यानी वहाँ जो जुल्म हो रहा है, कहीं भी जुल्म हो रहा हो, वो उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक के मजलूमों की हिमायत नहीं होगी। और अली की मजलिस है, अली मौला का दस्तरखान है, अली की तालीमात की अलिफ बे है कून अलिज़ालिम खस्मा। फरमा रहे हैं अपने बच्चों से कि हमेशा जालिम के खस्म और दुश्मन रहना, वलिल मज़लूम औना, और मजलूमों के हिमायती रहना। ये कायदा दिया है मौला ने, पैगाम दिया है मौला ने। बात जो मैं अर्ज कर रहा हूँ इन्नल्लाह जअला अलियन अलमा, तवज्जो, अल्लाह ने अली को अलम करार दिया है। अच्छा ये अलम हमें करबला ले जाता है, बिला तशबी इस अलम से किसी अलम का मुकायसा नहीं है, इस अलम से किसी परचम का मुकायसा नहीं है। मसलन मुमलिकतों के परचम हमें मुमलिकतों की तरफ इशारा करवाते हैं, जहन हमारा ले जाते हैं। तवज्जो चाहूंगा, नबी फरमा रहे अल्लाह ने अली को अलम करार दिया है बैनहू व बैन खल्क़े, मखलूक और अपने दरमियान। भाई थोड़ी तवज्जो बढ़ाएंगे, मैं कुछ कह रहा हूं।
अल्लाह ने अली को मखलूक के दरमियान और अपने दरमियान अलम बनाया है, यानी जब भी अली को सोचोगे अल्लाह समझ में आएगा। अली अलम है अल्लाह और बंदों के दरमियान। हदीस यहां रुकी नहीं है, हदीस आगे बढ़ती है, वल्लैसा अलमुन गैरो, और खबरदार अली के अलावा अल्लाह का कोई अलम नहीं है। अल्लाह का अगर कोई अलम है जिससे अल्लाह की याद आए, जिसे देखकर अल्लाह तक पहुंचा जाए, जैसे अलम है हजरत अब्बास को देख के करबला पहुंचते हैं, जो जो अली को सोचेगा वो खुद ब खुद अल्लाह तक पहुंचेगा। और अली के अलावा अल्लाह का कोई अलम नहीं है। तवज्जो चाहूंगा, फमन तबिया का ना मोमिना, हसीन हदीस और खतरनाक हदीस, वमन तबिया का ना मोमिना, जो अली की इत्तबा करे वही मोमिन है, वमन जहदहू का ना काफिरा, और जिसने अली से मुंह मोड़ा वो काफिर है, वमन शक का भी है का ना मुशरिका, और जो अली पर शक करे वो मुशरिक है। और बुलंद सलवात पढ़ ले मोहम्मद वाले। एक और जी जी, या अली यजअल अल्लाहु मोहब्बत काफी कुलूब المؤمنين وسائر الخلائق غير الكافرين। या अली, अल्लाह ने मोमिनीन के दिलों में तुम्हारी मोहब्बत को करार दिया है, और हर मखलूक तुमसे प्यार करेगी सिवाय काफिरों के। हर मखलूक तुमसे प्यार करेगी। इस वक्त अली मौला से मोहब्बत का इजहार करने वाले, मैं कल ही एक दस्तावेज देख रहा था कि गैर मुस्लिम और मुस्तशरिकीन मौला अली अलैहिस्सलाम के बारे में मुसलसल गौर करके उनमें इजाफा हो रहा है अली की तालीमात को समझने की गरज और नीयत से। मैंने शायद कई साल पहले अशरे मुहर्रम में यहाँ कहा था कि जब मैं, मेरा इत्तफाक हुआ लंदन कैम्ब्रिज और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटीज़ को देखने का, शौक़ था कि मैं वहाँ जाऊँ तो अंदर भी जाऊँ, देखूँ क्या होता है, कैसे पढ़ा रहे हैं, लाइब्रेरी कैसी है, उनका निज़ाम कैसा है। ये जो दोनों शहर हैं, पूरी यूनिवर्सिटी है, पूरा शहर ही यूनिवर्सिटी है। कैम्ब्रिज के तो घर घर में क्लासें होती हैं, यानी आप एक गली से गुजरेंगे तो हर घर के ऊपर पर्चा लगा हुआ होता है कि इस में इतने बजे से इतने बजे तक फ़लाँ प्रोफेसर साहब, फ़लाँ डॉक्टर साहब यहाँ फ़लाँ वक्त में क्लास लेंगे। ये पूरी कैफियत है, आप जानते हैं, कोई नई बात नहीं कर रहा। तो मुझे शौक़ था कि मैं वहाँ जाऊँ। जब कैम्ब्रिज के लाइब्रेरी में मेरा जाना हुआ, इसमें मेरी बड़ी मदद की हज़रत आयतुल्लाह अल्लामा सैयद अकीलुल ग़रबी हफ़िज़हुल्लाह ने, उनके भाई जनाब मौलाना ज़ुल्क़द्र साहब ने और उनके भतीजों ने, और वो साथ भी मेरे वहाँ गए। तो जब यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी में मेरा जाना हुआ तो जितनी भी इस्लामी, यानी एक पूरा पूरा पोर्शन, एक पूरा बहुत बड़ा, बहुत बड़ी जगह जो सिर्फ इस्लामी मुसलमानों की किताबें और इस्लामी तालीमात की किताबों का वो हिस्सा था, वो खातून लाइब्रेरियन थी, वो ले गए उन्होंने कहा जी ये सारा। उसमें फिर एक पोर्शन, एक हिस्सा फ़िक़्ह जाफ़रिया और शिया तालीमात का था। और आप जानकर खुश होंगे कि जितनी हमारी ज़रूरी किताबें, जितनी हमारी ज़रूरी किताबें वो वहाँ कैम्ब्रिज की लाइब्रेरी में रखी हुई हैं। फिर उन्होंने थोड़ी सी गुफ्तगू रही कि भाई यहाँ क्या हो रहा है, तो जो बात असल बताने की थी वो ये कि उन्होंने बताया कि यहाँ 200 तालिब इल्म हैं जो इस्लामी उलूम में PhD कर रहे हैं, थीसिस लिख रहे हैं, MPhil कर चुके हैं, आगे बढ़ चुके हैं। 200 तालिब इल्म हैं, उन 200 में 50 वो थे जो सिर्फ नहजुल बलागा पे PhD कर रहे थे। और ये सुनकर मुझे नहीं पता आप आह करेंगे या वाह करेंगे कि वो 200 के 200 और वो 50 के 50 मुसलमान नहीं थे। अली किसी की मिल्कियत थोड़ी है। सलवात पढ़ लें जरा मोहम्मद वाले मोहम्मद पर।
और बुलंद सलावात पढ़ लें नबी के साथ। अजीज़ाने गिरामी, गुफ्तगु बहुत रोशन है, बात वाज़े है कि ये ज़ात ना समझ में आने वाली ज़ात जी, इसको पहचानना, इनको जानना, इनको दर्क करना, इनको हमल करना, इनको अपने दिलो दिमाग पर हाकिम बनाना मुश्किल बात है, मगर काम मुश्किल ही होते हैं जो करने के होते हैं, मुश्किल काम ही करने के होते हैं। तो मैं आपके लिए और आप मेरे लिए दुआ फरमाएं कि हमारी मारिफत अली में इजाफा अल्लाह मुसलसल अता फरमाए। देखिए, तकब्बुर वो करता है जिस जैसा कोई ना हो, सबसे ख़तरनाक चीज़ है तकब्बुर, गुरूर। ये जो तकब्बुर है ना, ये अल्लाह को पसंद नहीं है, और हम पर हमारे बड़ों का एहसान है कि हमें अज़ादार बनाया है। हमारी माओं ने, हमारी दादियों नानियों ने, हमारी बुज़ुर्गों ख़वातीन ने, हमारी तरबियत करने वालों ने हमें अज़ादार बनाया है, और अज़ादारी का एक नतीजा है फ़र्श अज़ा पे बैठना। और बड़े से बड़ा इंसान दुनिया की सतह पर जिसका नाम रोशन हो जाए, और एक बड़ा उसके पास पैसे की भी कमी ना हो और शोहरत की भी कमी ना हो, वो उस तरबियत की वजह से फ़र्श अज़ा पर आके बैठता है, जूतियाँ उतार के आता है, वज़ू करके बैठता है, खाकसारी इनकसारी के साथ बैठता है। ये मजलिस हमें तकब्बुर मिटाने का एक बेहतरीन मौका और माहौल फराहम करती है। यानी अज़ादार जो होगा ना, वो मुतकब्बिर नहीं होगा, वो मुल्क का सरबरा होगा, वो सूबे का सरबरा होगा, वो अपने इदारे का मालिक और सरबरा होगा, वो हज़ारों मजदूरों की नौकरी जहाँ है वहाँ की फैक्ट्री का मालिक होगा, लेकिन जब हुसैन के नाम पर वो आएगा तो ज़मीन पर बैठेगा, जूतियाँ उतार के बैठेगा। ये गुरूर उसका, तकब्बुर उसका, उसके अंदर तकब्बुर को आने से रोकने का अगर कोई ज़रिया है तो वो फ़र्श अज़ाई इमाम हुसैन। ठीक है, हम सब जूतियाँ उतार के बैठे हैं ना, थोड़ी सी गर्दन हिलाइए, हम जूतियाँ उतार के बैठे हैं ना। जूतियों का नाम मौला अली ने दुनिया रखा है, हम अपनी दुनिया बाहर छोड़ कर आए। जैसे ही बाहर जाएंगे फला महंगी गाड़ी में बैठेंगे और कुछ भी होंगे, मगर जैसे ही फ़र्श अज़ा पर आए फ़कीर हुसैन है। ये जो कैफियत है, ये जो एक आलम है, ये जो कैफियत है, ये एक बहुत बड़ा सरमाया है। मैं गुजारिश करूंगा साहिबान हैसियत लोगों से कि जो जायका आपको आपके बड़ों ने चखाया है, वो जायका अपने बच्चों में मुंतकिल करके जाइएगा। कहीं ऐसा ना हो कि आइंदा आने वाले बच्चे कुछ इस माहौल से दूर दूर हो जाएं, वो उनके लिए नुकसानदेह होगा, और बाद में ये भी कहा जा सकेगा कि उन्होंने, उनकी तो तरबियत अच्छी थी मगर उन्होंने अपनी बच्चों की तरबियत अच्छी नहीं की। तकब्बुर वो करे जिस जैसा कोई ना हो। भाई, इतने फजाइल और कमाल रखने वाला अली, कोई छोटी बात है कि एक तबका है, एक तादाद है जो मौलाए कायनात के बारे में उलूहियत का कायल है। मैं उनकी हिमायत नहीं कर रहा, मगर एक हकीकत है, हुकूमत, वजारत, खिलाफत, जाहिरी तदबीर और जाहिरी उमूर की तदबीर और अवाम के उमूर की तदबीर करना, ये कौन सा बात? वो तो भाई उलूहियत तक बात कर रहे हैं बाद लोग, गलत कर रहे हैं, हम नहीं मानते, अली खुद नहीं मानते, वो एक अलहदा बात। लेकिन जिसके कमालात और फजाइल देख देख कर जी, मौजजात अगर मौलाए कायनात के सुनाए जाएं, मौलाना शेख सदूख रहमतुल्लाह अलैह हमारे सख्त मिजाज उलमा में शुमार होते हैं, हर हदीस को वो उसकी सनद पर इतनी सख्ती करते हैं, रावियों पर इतनी परख करते हैं, रावियों की इतनी जांच करते हैं कि किसी न किसी रावी के अंदर कमजोरी निकाल कर कहते हैं ना, ये रिवायत मैं नहीं लूंगा, इसके अंदर 6 रावी आए, इनमें 5 ठीक हैं, 1 कमजोर है, एक दफा झूठ बोला था, वो एक दफा भी झूठ बोला था, ये हदीस में नहीं लूंगा उससे, इतने सख्त मिजाज हैं। अगर शेख सदूख रहमतुल्लाह अलैह मौला के मौजजात को नकल करें तो हदीस फहमी का जौक रखने वाले लोग जानते हैं कि उस मौजजे की फजीलत कितनी है। हब्बाबाए वालबिया, एक खातून जो ज़ईफ़ुल उम्र है, वो कहती है कि मैं कई दिन से परेशान थी कि नबी मुकर्रम के बाद, सरकार दो जहां के बाद जो माहौल हुआ है, मैं कैसे तय करूं कि कौन मेरा इमाम है।
तो कहती है कि इस ख्याल ने मुझे आमादा किया कि मैं मस्जिद की तरफ आ गई और मस्जिद के दरवाजे पर मैं बैठ गई और देख रही थी दूर से अंदर जाए बगैर कि सामने अली बैठे हुए कुछ लोगों से गुफ्तगू कर रहे हैं। अचानक लोगों से तो गुफ्तगू करते हुए उन्होंने मेरी जानिब देखा और कहा, हब बाबा तुम जो सवाल लेकर आई हो उसका जवाब मेरे पास है। शेख सदूक ने लिखा है इस रिवायत को, ए हब बाबा जो सवाल तुम लेकर आई हो उसका जवाब मेरे पास है। कहा, मैंने सलाम किया और मैंने कहा, मौला मेरे सवाल का जवाब आपके पास है तो जवाब इरशाद फरमाए। तो हजरत ने फौरन फरमाया, बाहर से रोड रस्ते से बाहर से कोई पत्थर उठा के लाओ। कहती है कि मैं गई और मैंने एक पत्थर देखा, पत्थर मुझे मिल गया, मैं पत्थर उठा के ले आई। फरमाया, आओ। जैसे ही मैं हजरत के करीब गई तो हजरत ने अपनी अंगूठी उतारी और उस पत्थर पे रखी, उस पे निशान आ गया। पत्थर पे अंगूठी को लगाया तो उस पे मोहर छप गई। फरमाया, जो भी इस पत्थर पर मोहर लगा दे वही तुम्हारा इमाम है। हब बाबा सलवात पढ़े जरा मोहम्मद वाल इमाम। हब बाबा कहती हैं कि ये पत्थर मैंने संभाल के रखा यहां तक के मैंने उसी जगह हसन मुश्तबा को बैठे देखा। अली की शहादत हो चुकी, अली जा चुके, हसन मुश्तबा बैठे हैं। कई दिन से सोच रही थी कि आज जाऊं या कल जाऊं, हिम्मत की और जब मैं गई तो मैंने देखा हसन मुश्तबा बैठे हैं। उन्होंने दूर से मुझे देखकर कहा, वो हमारे बाबा वाला पत्थर लेकर आओ। मैंने वो पत्थर उनके करीब रखा, उन्होंने अपनी अंगूठी उतारी और उसके ऊपर अपनी अंगूठी की मोहर लगा दी। कहती हैं कि वो पत्थर मैं उठा के ले गई। मैंने कुछ मुद्दत के बाद हुसैन को देखा तो मैं हुसैन इब्ने अली से मिलने का इरादा कर रही थी कि एक मर्तबा पैगाम आया कि हुसैन ने बुलाया है। और मैं जब हुसैन इब्ने अली की खिदमत में गई तो उन्होंने कहा, वो पत्थर लाइए जिस पे मेरे बाबा और मेरे भाई की मोहर है। और फिर हुसैन ने भी अपनी अंगूठी की मोहर लगाई। पत्थर पर मोहर की बात कर रहा हूं, पत्थर पे मोहर की बात कर रहा हूं। हब बाबा कहती हैं, फिर मैं इमाम सज्जाद की खिदमत में गई और उस वक्त मेरी 120 साल उम्र हो गई थी। मैंने इमाम सज्जाद से जाके कहा कि मौला, हजरत ने फरमाया, लाओ वो पत्थर। हजरत ने भी मोहर लगा दी। हजरत ने मोहर लगाई और मैंने उनसे कहा, मौला मैं इतनी उम्र की हो गई हूं, मेरे हाथ पैरों में राशा आ गया है, मुझसे तो अब चला फिरा नहीं जाता। जैसे ही मैंने ये कहा तो हजरत ने अपनी उंगली के इशारे से वह सब्बा बता इलैया, वो जुमला ये है, उन्होंने अपनी उंगली का इशारा मेरी तरफ किया, मेरी जवानी पलट आई। भाई क्या सुन रहे हैं आप? अब बाबा कहती हैं, 120 साल की मेरी उम्र थी, मैं बुढ़ापे की शिकायत कर रही थी तो हजरत ने अपनी अंगुश्ते सब्बाबा से, अंगुश्ते शहादत, अंगुश्ते सब्बाबा से इशारा किया, मेरी जवानी पलट आई। अरे भाई, जुलेखा की जवानी पलटते देखने वालों, कोई और भी तो अल्लाह के यहां यूसुफ है, और यूसुफ भी हो तो इमाम सज्जाद जैसा। और वो कहती हैं कि मैं अपनी ऐन जवानी जैसी कैफियत में आ गई और मैं इमाम रिजा तक जिंदा रही। वो इमाम रिजा तक जिंदा रही है, हब्बाबा वालबिया का मशहूर वाकया है। और कहती हैं, हर इमाम के पास मैं जाती रही और हर इमाम उस पर मोहर लगाते रहे। और जब मैं इमाम रिजा की खिदमत में गई तो फिर मेरी उम्र बड़ी तवील हो चुकी थी तो इमाम ने मुझे देख कर फरमाया, क्या मैं अपने जद जैनुल आबिदीन की तरह तुम्हें जवान करूँ? तो मैंने कहा, मौला मैं इस दुनिया से बहुत कुछ देख चुकी, अब इस दुनिया में मुझे रहने का दिल नहीं करता, अब मैं ही नहीं चाहती कि यहां रहूं, अब मैं नहीं चाहती, मैंने बहुत हालात देख लिए इस दुनिया के, बदलते हुए रंग देख लिए, अब मेरा दिल नहीं कर रहा। तो हजरत ने फरमाया कि मैं मोहर लगा रहा हूं कि तुम्हें साबित हो कि मैं इमाम हूं, मगर मेरे बाद वाले इमामों की मोहर तुम्हारे पास कैसे आएगी? फरमाया, मैं तुम्हें एक दुआ देता हूं, अल्लाह मेरी इस दुआ के तसद्दुक तुम्हें वो मकाम देगा कि जब हमारा 12वां जहूर करेगा तो तुम उसके पास रजत के जरिए से उठाई जाओगी और हमारे 12वें से भी उसकी इमामत की मोहर लोगी। अजीजों, ये कोई कम बात है? तसर्रुफ रखने वाली हस्तियां क्यों अली? तवज्जो, तकब्बुर कौन करता है?
तकब्बुर वो करता है जिस जैसा कोई ना हो। भाई ये एक जुमले के लिए मैंने आपको बहुत देर रोक लिया, एक रिवायत भी सुना दी। तकब्बुर कौन करता है? तकब्बुर वो करता है जिस जैसा कोई ना हो। अली तकब्बुर नहीं करेंगे इसलिए कि अली जैसा फातिमा का वजूद है, बराबरी की वजूद बुनियाद पर अल्लाह ने इनका वजूद करार दिया है। अली मौला तकब्बुर नहीं करेंगे, अली फख्र करेंगे। तकब्बुर और है, फख्र और है, अली फख्र करेंगे। मैं मोहतरम सुनने वालों से एक मफहूम पेश करना चाहता हूं। पांच तरह की चीजें हैं जिनसे लोग तकब्बुर करते हैं, या पांच तकब्बुर के जरिए हैं, सबब हैं। एक, लिबास, कपड़े महंगे पहन के तकब्बुर करना। दूसरा, सवारी, महंगी गाड़ियों में बैठ के तकब्बुर करना। नाराज हो रहे हैं आप? आपसे पूछ रहा हूं, नाराज हो रहे हैं? तो ये तकब्बुर, इन बुनियादों पे तकब्बुर अली वाला नहीं करता, मगर दुनिया के इन बातों पे तकब्बुर करती है। एक, लिबास की बुनियाद पर। एक, गाड़ी की बुनियाद पर। एक, गिजा की बुनियाद पर। एक, जमीन की बुनियाद पर। एक, मकान की बुनियाद पर। महंगा मकान, तवज्जो कर ली, गिनती सही है? पांच चीजों की वजह से लोग तकब्बुर करते हैं। जो कपड़ों की बुनियाद पर तकब्बुर करते हैं, मैं उनके सामने मौला की फजीलत बयान करने जा रहा हूं। अली कपड़ों की बुनियाद पे क्या तकब्बुर करेंगे? जिनके बच्चों के कपड़े जन्नत से आते हों। अली मकान की बुनियाद पे तकब्बुर क्यों करेंगे? जो पैदा ही खाना काबा में हुआ। अली सवारी की बुनियाद पे तकब्बुर क्यों करेंगे? जो दोषे नबी का सवार रहा। अली गिजा की बुनियाद पे तकब्बुर क्यों करेंगे? जिसकी पहली गिजा लुआबे मुस्तफा हो। अजीजाने गिरामी, अली जमीन की बुनियाद पे तकब्बुर क्यों करेंगे? जो बूतुराब हो। वो तकब्बुर नहीं करेगा, वो अल्लाह की बारगाह में शुक्र करेगा। तमाम तर कमालात का मजमुआ ये घराना, और इस घराने की सदारत बिना में अली। अमीर मोमिनीन का लकब हजरत आदम की खिलकत से पहले मौला अली का है। अली मौला का वजूद बदन में देखने वालों से मैं बात कर रहा हूं। अली मौला का वजूद बदनी वजूद नहीं है, ये तो नबी मुकर्रम के नूर से, क्योंकि उनका नूर था तो नबी के साथ बदन बना के भेजा गया। वरना अली इब्न अबी तालिब का वजूद इस आलम की खिलकत से पहले का वजूद है। हजरत आदम को भी, अंबिया किराम को भी, सायर अंबिया को अल्लाह ने जो नबूवत दी है वो तीन इकरारात की बुनियाद पर। तौहीद, नबी खातम की नबूवत का इकरार, और विलायत अली का। ये कोई कम बात नहीं है। हम उस मौला की, उस अजीम हस्ती की याद में इस वक्त जमा हैं कि जिनकी मोहब्बत का इकरार अगर कोई करे तो दिल और नीयत की बुनियाद पर उसका मकाम बनेगा। गवाही दी है कि मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह वाहदहु ला शरीक है, खातमुल अंबिया रसूलुल्लाह है, और अली की विलायत का मैं इकरार करता हूं। ये अंबिया किराम से अल्लाह ने इकरार लिया है जी, उस कि जिसकी अजमत इतनी हो उसकी मुसीबत भी इतनी है। ज़रा देखिए तो सही, जो मुसीबत इमाम हुसैन पर, जो मसाइब इमाम हुसैन पर आए वो तो किसी पर नहीं आए ना। मगर अजीब बात है, मौला अली के ज़्यारतनामे में अस्सलाम अलैका या असबर अस्साबरीन या अव्वला मज़लूमिन ज़ुलिम, सलाम हो उस अली पर जो साबिरों में सबसे बड़ा साबिर, जो साबिरों में सबसे बड़ा साबिर। मुझे अल्लामा नक़्क़न साहब का जुमला याद आ रहा है कि क्यों इमाम हुसैन को असबर अस्साबरीन का लक़ब नहीं दिया, क्यों मौला अली को असबर अस्साबरीन का लक़ब दिया है। अली साबिरों में सबसे बड़े साबिर, तो साबिरों में तो सबसे बड़े साबिर मौला हुसैन का उनवान होना चाहिए ना। वो फरमाते हैं उसकी एक वजह यह है
कि हुसैन मौला के सामने जनाब ज़ैनब के सर से चादर नहीं उतरी, हुसैन मौला के सामने जनाब सकीना को किसी ने तमाचा नहीं मारा, हुसैन मौला के सामने जनाब रबाब को किसी ने ताजियाना नहीं मारा, लेकिन मौला अली के सामने जनाब जहरा पे हाथ उठाया गया। अजरकम अल्लाह, अजरकम अल्लाह। मौला अली के सामने जनाब जहरा पे जलता हुआ दरवाज़ा गिरा, और अली इसलिए बर्दाश्त कर रहे हैं, सब्र कर रहे हैं। अजरकम अल्लाह, जो जहाँ बैठा है अपनी आवाज़ को आज़ाद करेगा, जिनके मजहब में रोना जायज़ है वो तकल्लुफ़ करके ना रोए। मजलिस भी शबे शहादत की मजलिस है, कल का दिन, कल का दिन हमारे पहले इमाम की शहादत करें। हम हर इमाम की शहादत मनाते हैं, मगर ये अली की शहादत करें। हमारे ईमान का, हमारे इस्लाम का, हमारे किरदार का जो महवर और मरकज़ है वो अली मौला की ज़ात। शबे शहादत है, जनाब ज़ैनब माँ से तो उस वक्त महरूम हो गई थी जब जनाब ज़हरा की शहादत हुई, मगर मौला अली ने माँ और बाप दोनों बनकर पाला। और कल का जो दिन आने वाला है, अब ज़ैनब माँ से भी महरूम हो रही हैं, अजरकम अल्लाह, अब मौला हुसैन बाप से भी महरूम हो रहे हैं। अब वो रुख्सत होने जा रहा है जिसने इन बच्चों को एहसास नहीं होने दिया तुम्हारी माँ नहीं है। अल्लाह आपको किसी गम में ना रुलाए, सिवाय गम अहले बैत में हमें रोने रुलाने वालों में करार दे। चलिए ज़रा कुछ देर मेरे साथ कूफा चलिए, जहाँ अली मस्जिद में नमाज पढ़ाने जा रहे हैं। बेटी ने बहुत चाहा कि रोक लूँ, बाबा भाई हसन से कहिए कि वो नमाज़ पढ़ा दे, मगर बार बार फरमाते थे, ज़ैनब उम्मे कुलसूम, क्या तुम मुझे उस मरहले से और इस मकाम से रोकना चाह रही हो जिसके इंतज़ार में मैं मुद्दतों से रहा? रसूलुल्लाह ने मुझे बशारत दी, ए ज़ैनब मुझे जाने दो, मैं उस मकाम को पाना चाहता हूँ जिसकी बशारत मुझे दी है। घर से निकले तो मौला अली, मगर जब मस्जिद में पहुँचे तो अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजिम औंधा लेटा हुआ था। मौला ने उसे उठने का हुक्म दिया, उठ नमाज का वक्त है, और ख़ुद मेहराब इबादत में चले गए। अली ने नमाज शब मुकम्मल की, मेरे मौला ने नमाज शब में हम मुकम्मल की, वहाँ अजान हुई, अली ने नमाज जमात का इकामा किया, पहली रकत का पहला सजदा। अजरकम अल्लाह, अजरकम अल्लाह। अजीब मंजर है जो बनने वाला है, पहली रकत का पहला सजदा, अली इब्न अबी तालिब सजदे में सर रखे हुए हैं। एक मर्तबा जालिम ने वो तलवार निकाली जो हज़ार दिरहम में ख़रीदी थी और उसे हज़ार दिरहम के जहर में बुझाया था, वो तलवार फिज़ा में बुलंद हुई और फ़र्ख अकदस से अली इब्न अबी तालिब पर आके लगी, आधा सर मेरे मौला का खुल गया। मगर जब अली को तलवार लग रही थी तो तकलीफ़ नहीं हो रही थी, अली को तकलीफ़ का कोई एहसास नहीं हो रहा था, अली के ख्याल ही तकलीफ की तरफ नहीं था। अली तो बेसाख्ता कह रहे थे, फुस्तो व रब्बिल काबा, रब्बे काबा की कसम अली कामयाब हो गया। यहाँ मेरे मौला के सर पे तलवार का लगना था, नमाजियों को तो जिब्रील की आवाज़ ने मुतवज्जे किया, जिब्रील अमी की आवाज़ आई, अला कद तहद्दमत अरकानुल हुदा, अला कद कुतिला अमीरुल मोमिनीन, अरकान हिदायत को गिरा दिया गया, अमीरुल मोमिनीन को मार दिया गया। एक मरतबा इमाम हसन आगे बढ़े, बाबा को सहारा दिया, फरमाया बेटा, बेटा पहले मुझे बताओ मेरी दाढ़ी मेरे सर के खून से रंगीन हो गई? फरमाया हाँ बाबा आपकी दाढ़ी रंगीन हो गई। तो फरमाया इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन, मैं इसी जख्म में दुनिया से चला जाऊंगा। फरमाया बेटा पहले नमाज मुकम्मल करवाओ। मौला अली को अज़ादारो रिवायत कहती है, मौला अली को मेहराब के साथ बिठा दिया गया और मौला इमाम हसन नमाज जमात पढ़ा रहे हैं कि नमाज जमात एक रकत ही तो, यानी दो रकत ही नमाज तो है, एक मेरे मौला कितना वक्त लगा होगा, मगर मौला हसन की नमाज के दरमियान कई मरतबा मौला कभी दाएँ गिरने लगते थे, कभी बाएँ गिरने लगते थे, और फिर दीवार का सहारा लेकर, अपने बच्चे का सहारा लेकर मौला फिर संभाल के बैठ जाते थे। सलाम हो मौला हुसैन पर। यहाँ मौला अली को गश के आलम में कभी सहारा इमाम हसन देते रहे, मगर करबला का मैदान है, अली का बेटा
घोड़े से गिर रहा है। कोई नहीं है जो मौला हुसैन को सहारा दे। अजरो कमल अल्लाह, अजरो कमल अल्लाह। मौला हुसैन जब दाएं और बाएं गिरने लगते थे ना, तो इशारा करके कहते थे लावल्लाह लावल्लाह, मुझे नहीं चाहिए, मुझे नहीं चाहिए। मक्तल ने बड़ा अजीब मंजर लिखा है कि हुसैन को तो सब गिराना चाहते थे, मगर हुसैन गिरते हुए कहते थे मुझे नहीं चाहिए। कौन क्या दे रहा था, कौन क्या दे रहा था इमाम हुसैन को? अज़ादारों जरा मारिफत की निगाहों से देखा जाए, जब हुसैन गिरने लगते थे ना, तो नबी आगे बढ़ के कहते थे मेरी आगोश में आ जा। कभी जनाबे जहरा आगे बढ़ के कहती थी ऐ मेरे लाल मेरी आगोश में आ जा, और मौला फरमाते थे अम्मा ये मेरा इम्तहान है, ना ना ये मेरा इम्तहान है। मौला हसन ने नमाज को मुकम्मल किया, आगे बढ़े, बाबा की सर को अपनी आगोश में लिया, फरमाया बेटा मुझे घर ले चलो। मौला हसन ने, मौला हुसैन ने सहारा दिया। मौला अली खड़े हुए, दो कदम चले, खैबर फतह करने वाला, सैयदा का जनाजा गुस्ल आने वाला, अल्लाहु अकबर, इतना कवी वजूद। फरमाते हैं हसन मेरे पैरों में दम नहीं है, अब मुझसे चला नहीं जा रहा। अजरो कमल अल्लाह, अजरो कमल अल्लाह, अब मुझसे चला नहीं जा रहा, मुझे मुझे सहारा दे के लेके चलो। मौला हसन ने, हुसैन मौला ने एक कालीन बिछाया, ये हर साल आप सुनते हैं, मौला हुसैन ने, मौला हसन ने अपने बाबा को कालीन पर लिटा दिया। अली इब्न अबी तालिब को लेके जा रहे हैं, अचानक देखा कि मौला हसन रो रहे हैं, हुसैन रो रहे हैं। फरमाया बेटा गिरिया नहीं करो। सारे रस्ते बेटों को रोकते रहे, और जब घर पहुँचे ना, तो फरमाने लगे मुझे वहाँ ले जाओ जहाँ मैं नमाज पढ़ता हूँ, घर में मेरी जो नमाज की जगह है, मेरा मुसल्ला है, मुझे वहाँ ले जाओ। तो बच्चे ले गए वहाँ, जैसे ही वहाँ पहुँचाया तो इमाम हसन ने फरमाया बाबा बहन जैनब बहुत मुस्तरब है, वो आपके करीब आना चाहती हैं। फरमाया क्या चीज़ माने है? क्या बाबा कुछ चाहने वाले आए हुए हैं? मौला ने फरमाया इनसे कहो ये चले जाएं, इनकी मोहब्बत का इन्हें अजर व सवाब मिलेगा, मेरी बच्चियों को आने दो। वो अली रस्ते भर बेटों से कहता रहा हसन हुसैन अब्बास गिरिया नहीं करो। जैसे ही जनाबे ज़ैनब आई, जैसे ही जनाबे उम्मे कुलसूम आई, बच्चियों को देख के रोने लगे। ज़ैनब के आंखों के आंसू मौला अली से बर्दाश्त नहीं हुए। अजरो कमल अल्लाह, अजीजों मुझे जल्दी नहीं है, ये पुरसे की रात है। मौला अली से अपनी बेटियों की आंसू बर्दाश्त नहीं हुए। मैं कहूंगा मौला आज ज़ैनब के चेहरे पे गिरता हुआ आंसू, आज बीबी के रुखसारों से बहता हुआ आंसू आपको बर्दाश्त नहीं हुआ। काश करबला में आशूर के दिन होते, जब ज़ैनब की फरियाद बुलंद हो रही थी कोई है जो मेरे माँ जाए को बचाए। अजरो कमल अल्लाह, अजरो कमल अल्लाह। तबीब को बुलाया गया, तबीब को बुलाया गया, खुद मौला अली ने फरमाया तबीब को बुलाओ, हमारे लिए पैगाम है कि माहिरीन से रुजू किया जाए। मौला अली की बारगाह में तबीब आया, उसने मुआयना किया, मुआयना करने के बाद अपने औजारे तबाबत को वो जमा करने लगा और उठ के जाने लगा, तो इमाम हसन ने फरमाया तुमने कुछ मुझे बताया नहीं, तुम मुझे बताओ तो सही मेरे बाबा का क्या हाल है, मेरे बाबा का ज़ख्म कितना गहरा है। तो नहीफ सी आहिस्ता से धीमे से लहजे में कहने लगा अली से कहें वसीयतें करें। इमाम हुसैन आगे बढ़े, फरमाया भाई कोई तदबीर, कोई तदबीर? कहा तदबीर सिर्फ इतनी है कि अगर अली को दूध पिलाया जाए तो दूध से इस जहर का असर कटेगा, और अली की वजूद में, अली के बदन में जो जहर सरायत कर गया है उसका असर जरा दूर हो जाएगा, अली ज्यादा से ज्यादा जिंदा रह पाएंगे। अज़ादारों ये खबर अभी फैली नहीं थी कि दरवाजे पे दस्तक हुई। एक कनीज दरवाजे पर गई, रोती हुई वापस आई, इमाम हसन से फरमाया आप जरा दरवाजे पर आकर देखिए। अब इमाम हसन ने आकर क्या देखा, कूफे के यतीम बच्चे अपने हाथों में कूजे लिए खड़े हैं, अपने हिस्से का दूध लेकर आए, हमारे मौला को हमारे हिस्से का दूध पिला दिया जाए।
اجر و کمل اللہ حق ہے بلند آواز سے گریا کرنا. علی ابن ابی طالب یہ جو کل دن آنے والا ہے اس دن مولا کی شہادت ہوئی ہے, بظاہر چاشت کے وقت میں شہادت ہوئی ہے جسے ہم 9 اور 10 بجے کا ٹائم کہتے ہیں, بظاہر چاشت کا وقت ہے جو مولا کائنات کی شہادت ہوئی ہے. یہ جو ایک دن پہلے والا روزہ ہے جو آج کا روزہ ہے, فرمایا بیٹا حسن آج کا روزہ میرے سارے بچے میرے سامنے کھولیں, آج کی افطاری میرے سامنے سب بیٹھ کے کریں. اب بیٹیاں ہیں, داماد ہیں, نواسے نواسیاں ہیں, بہوئیں ہیں, پوتا پوتیاں ہیں, بیٹے ہیں, میرے مولا کے 18 بیٹے, ان کی زوجائیں, ان کے بچے, ایک بڑا وسیع دسترخوان بچھایا گیا. علی بستر شہادت پر ہیں کہ جب دسترخوان لگ گیا, کھانا سب نے کھانا شروع کیا تو فرمایا حسن بیٹا مجھے بٹھاؤ, میں بیٹھنا چاہتا ہوں. میرے مولا حسن نے بابا کو سہارا دیا, اٹھا کے لیٹے ہوئے کو بٹھایا. جب بیٹھ گئے تو فرمانے لگے میرے سامنے کھانا اور پانی لاؤ. مولا کے سامنے کھانا نہیں لے رہے, پانی نہیں لے رہے, کیفیت ہی کچھ اور ہے, کھانا اور پانی رکھ دیا گیا. جب کھانا اور پانی کو آنکھوں سے دیکھ لیا نا تو فرمایا حسین کہاں ہے, تو برابر سے آواز آئی بابا میں آپ کے ساتھ بیٹھا ہوں, بابا میں آپ کے ساتھ بیٹھا ہوں. تو اپنے ہاتھ سے لقمہ بنایا, حسین کے منہ میں دیا, اپنے ہاتھ سے پانی کا کوزا لیا اور حسین مولا کا پانی پلایا اور ایک جملہ کہا, تمہاری ماں نے مجھ سے وعدہ لیا تھا, تمہاری ماں نے مجھ سے وعدہ لیا تھا میرے حسین کے کھانے اور پانی کا خیال رکھو گے. اے میرے بچے آخری مرتبہ میرے ہاتھ سے کھا لو. حبیب ابن عمر نامی صحابی ہیں مولا کے, وہ کہتے ہیں اور اس بات کی روایت کی ہے جناب ابو حمزہ صومالی نے, ابو حمزہ صومالی راوی ہیں, وہ کہتے ہیں کہ حبیب ابن عمر امام حسن دروازے پہ کھڑے ہیں, چند ایسے صحابی تھے جو دروازہ چھوڑ کے نہیں جا رہے تھے. جب سے ضربت لگی اور جب تک علی زندہ رہے کچھ ایسے صحابی تھے جو دروازہ چھوڑ کر نہیں گئے, اپنے گھر گئے نہیں, باہر بیٹھے رہے. اور جب کبھی امام حسن کو دیکھتے تھے تو ان میں سے کوئی کہتا تھا کیا ایک دفعہ علی کو دیکھ سکتے ہیں, تو ایک ایک کر کے دو دو کر کے امام حسن گھر میں لے آتے تھے اور وہ لوگ مولا کا دیدار کر کے چلے جاتے تھے. اسبق ابن نباتہ تو بڑی عجیب بات کرتے ہیں, ان لوگوں میں ایک نام ہے اسبق ابن نباتہ, وہ کہتے ہیں کہ جب میں گھر میں گیا تو علی بن ابی طالب کی پیشانی پر ایک زرد رومال بندھا ہوا تھا, اس زرد رومال میں اور علی کے چہرے کے رنگ میں فرق نہیں تھا. علی بن ابی طالب کی یہ کیفیت تھی. جناب ساسہ ابن سوہان تو کہتے ہیں کہ جب میں گیا تو میرے بیٹھنے پر علی نے آنکھ کھول دی تو مجھے بڑی خوشی ہوئی, مجھے اچھا لگا کہ میری قسمت ایسی کہ مجھے علی دیکھ رہے ہیں. تو میں نے مولا سے کہا مولا کچھ سوال کروں. اللہ اکبر, علی ایسا علم دوست, علم کو عام کرنے والا کہ اس کیفیت میں بھی علی کے دوست جانتے ہیں کہ علی مولا کی سب سے زیادہ اچھی کیفیت اگر ہوگی تو وہ علم کا سوال کرنے میں ہوگی, یعنی علی سے پوچھیں گے تو علی کی طبیعت بہتر ہوگی. فرمایا خففو سوالکم, اپنے سوالات کو ذرا مختصر رکھنا, کم سوال کرنا, مگر تمہیں سوال کرنے کی اجازت ہے. ساسا ابن سوہان کہتے ہیں میں نے علی ابن ابی طالب سے 6 سوال کیے اور ہر سوال کا علی نے جواب دیا. ایسے ہی حبیب ابن عمر کہتے ہیں کہ جب میں اندر گیا تو میں جب اندر گیا تو علی کی کیفیت ایسی تھی کہ لگ رہا تھا کہ ابھی کچھ ہی دیر کے بعد علی سے ہم جدا ہو جائیں گے. تو اسی اثنا میں کسی نے جب یہ کہا کہ علی کے بدن سے روح پرواز کر رہی ہے تو پردے کے پیچھے سے بیبیوں کے رونے کی آواز آ گئی. جب بیبیوں کے رونے کی آواز آئی تو مجھ سے بھی نہیں رہا گیا, میرے آنکھوں میں بھی آنسو تھے, میں بھی رو رہا تھا. تو اچانک علی نے آنکھیں کھولی اور فرمایا تم جو دیکھ رہے ہو, تم میں جو دیکھ رہا ہوں وہ تم نہیں دیکھ رہے. تو میں نے فوراً موقع پاتے ہوئے کہا مولا آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ کہ میں دیکھ رہا ہوں آسمان سے فرشتے اتر رہے ہیں.
आसमान से फरिश्ते उतर रहे हैं और अंबिया और मुरसलीन सफ बांधे खड़े हैं, और हर नबी ये कहता है कि हम अली के इस्तकबाल को आए, और तुम नहीं देख रहे मेरी एक जानिब रसूलुल्लाह बैठे हैं, मेरे दूसरे जानिब फातिमा जहरा बैठी हैं, और ये दोनों मुझे लेने के लिए आए हैं। हबीब इब्ने अम्र कहते हैं ये सुनकर मैं उठा और बाहर निकला, अभी बाहर निकला था कि रोने की आवाज़ें बुलंद हो गईं, और जब रोने की आवाज़ें बुलंद हुई तो हम सब दरवाजे के करीब आ गए, तो हसन मुश्तबा दरवाजे पर आए और हमें देख कर कहा इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजून। मजलिस हो गई अज़ादारो, मगर मैं क्या करूं कि मेरी और आपकी ज़िंदगी में ये मजलिस साल में एक मरतबा आती है। हम मजलिसें तो बहुत पढ़ते और सुनते हैं, मगर ये मजलिस हर साल एक दफ़ा आती है। अब मुझे नहीं पता कि आइंदा साल मेरी किस्मत में ये मजलिस है या नहीं है, क्या मालूम ये आने जाने वाला सांस पलट कर वापस ना आए। अज़ादारो दो जुमले और मुझसे सुन लीजिए, अली मौला को गुस्ल दिया गया, गुसल देने वाले इमाम हसन मुश्तबा, इमाम हुसैन, अब्बास अलमदार, मौला को गुसल दिया, बहनों को बुलाकर कहा आओ बाबा से रुख्सत हो लो। सारी बहनों ने, सारी बेटियों ने मौला अली से रुख्सत ली। जनाजा रात की तारीकी में उठा, मेरे मौला का जनाजा, अली इब्न अबी तालिब का जनाजा आगे से खुद उठ रहा था, अकब से हसनैन उठा रहे थे, जनाजा खुद ब खुद चल रहा था, और चलते चलते एक जानिब जनाजा झुकने लगा तो हसनैन ने जनाजा भी उतार दिया। जनाजा जहां रखा गया उसके बराबर में मौला हसन ने खाक हटाना शुरू की तो एक पत्थर नज़र आया, उस पत्थर को हटाया तो कब्र बनी हुई नज़र आई, और उस कब्र के अंदर एक पत्थर पे लिखा हुआ था ये आखिरी नबी के वसी अली की कब्र है जिसे आदम ने अपने हाथों से बनाया है। हजरत आदम मौला अली की कब्र बना कर गए, मौला अली के एक जानिब हजरत आदम दफन है, एक जानिब हजरत नूह दफन है, दरमियान में अल्लाह आपको नजफ ले जाए, जब आप नजफ जाएं ना तो जरी पर खड़े होकर ज्यारतनामा जब पढ़ेंगे तो हजरत आदम के सलाम भी उस ज्यारतनामे में है, हजरत नूह के सलाम भी उस ज्यारतनामे में है, और फिर मौला अली का सलाम है, एक जानिब हजरत आदम, एक जानिब हजरत नूह, दरमियान में मौला कायनात लेटे हुए हैं। अली को दफना कर हसनैन वापस आ रहे हैं, अल्लाह अकबर, क्या बताएंगे बहनों को कि बाबा को कहाँ दफना क्या है। अदादारो मजलूमियत अली का एक जुमला कह दूँ, मजलूमियत अली का एक जुमला कह दूँ, इमाम सादिक के ज़माने तक किसी को पता नहीं था अली कहाँ दफन है। हज्जाज इब्ने यूसुफ ने 3000 जगह गढ़े खुदवाए मुमकिना जगह पर कि यहाँ से अली का जनाजा निकलेगा, तो मैं अली को सूली पर लटकाऊँगा, अली के जनाजे को दरख्त पर लटकाऊंगा। ये था अली इब्न अबी तालिब के साथ हासिदों का रवैया। जनाजा दफना दिया गया, हसनैन वापस आ रहे हैं, एक मर्तबा एक खराबे से टूटे हुए घर से गिरी हुई झुग्गी से एक कर्राहने की आवाज़ आई, और कर्राहने वाला बार बार ये कह रहा था कोई है जो मेरी मदद करे, ये कैसे मुमकिन है अली के बच्चे किसी की फरियाद सुने और उसकी मदद न करें। इमाम हसन ने आवाज़ देकर कहा भाई मैं तुम्हारी मदद को आना चाहता हूँ। कहा आओ आओ मेरी मदद करो। करीब गए तो क्या देखा नाबीना भी है बीमार भी है। इमाम ने फरमाया तुम्हारी कोई हाजत है? कहने लगा मेरी हाजत तो मेरी ग़िज़ा भी है मेरी दवा भी है, मगर ये मुझे हाजत नहीं चाहिए, मेरी हाजत तो ये है कि मेरा एक मुनिस था जो 3 दिन से नहीं आया वो मुझे ला दो, मेरा एक मुनिस था जो 3 दिन से नहीं आया जो मुझे ग़िज़ा भी खिलाता था जो मुझे दवा भी देता था वो 3 दिन से मुझसे मिलने नहीं आया, मेरा मुनिस मुझे ला दो। इमाम ने फरमाया उसका नाम क्या था? कहने लगा मैंने तो जब भी नाम पूछा तो उसने एक ही जवाब दिया फ़कीरुन जालसा फ़कीरा, एक फ़कीर है जो फ़कीर के साथ बैठा हुआ है। इमाम ने फरमाया उसका कोई हसब नसब ख़ानदान कबीला? का मैंने जब भी पूछा तुम किस कबीले के हो तो वो एक ही जवाब देता था मिस्कीन उन जालसा मिस्कीना, एक मिस्कीन है जो मिस्कीन के साथ बैठा हुआ है। इमाम ने फरमाया कोई निशानी कोई अलामत? तो रोते हुए कहने लगा तुम्हारा लहजा उससे बहुत मिलता है, जैसे तुम बोल रहे हो वो ऐसे ही बोलता था। का ए मिस्कीन ए फकीर मैं अली का बेटा हसन हूँ, वो फ़कीर जो तेरी बारगाह में आता था वो अली था, हम अली से महरूम हो गए, अली हमें छोड़ गए। अला लानतुल्लाह अला